ये आसानी से मिलने वाले या आपके घर पर पहले से उपलब्ध समाधान आपको प्राकृतिक रूप से खांसी और सर्दी से छुटकारा पाने में मदद कर सकते हैं। दोस्तों, आप में से 90% ने सब्सक्राइब नहीं किया है। आपसे अनुरोध है कि कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें। अदरक में सूजनरोधी, एंटीऑक्सीडेंट और गर्माहट देने वाले गुण होते हैं जो बलगम को तोड़ते हैं और गले को आराम देते हैं। शहद में रोगाणुरोधी गुण होते हैं जो बैक्टीरिया और वायरस से लड़ते हैं, जिससे वे प्राकृतिक कफ दमनकारी बन जाते हैं जो गले की जलन को शांत करने में मदद करते हैं। लहसुन में प्राकृतिक एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो श्वसन प्रणाली में सूजन को कम करने में मदद करते हैं। मुलेठी बलगम को पतला और ढीला कर देती है, जिससे खांसी कम हो जाती है और जमाव कम हो जाता है। गिलोय में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होता है जो बार बार होने वाली खांसी के साथ साथ गले की खराश को भी कम करने में मदद करता है। हल्दी में प्राकृतिक एंटीसेप्टिक और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सर्दी और खांसी पैदा करने वाले संक्रमण से लड़ते हैं। दोस्तों, कृपया लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें।